अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम फ़रा ख़ान है और मैं आज ईस्ट पब्लिकेशंस की जानिब से आपको उर्दू तितली और दोस्त सिलसिला इब्तदाई अव्वल, दोम और सोम की ट्रेनिंग के लिए हाज़िर हुई हूँ। आपको पता है ईस्ट मुख़फ़फ़ है एजुकेशनल असेसमेंट सिस्टम इन ट्रेनिंग का। ईस्ट की जानिब से आपको मुकम्मल, जामे और इंतहाई मेयारी प्री प्राइमरी दरसी किताबें फ़राहम की जाती हैं, जिनकी नुमायाँ ख़ुसूसियात कुछ ये हैं। इंतहाई दिलकश सरवर, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, बच्चों की उम्र और उनके रुझान से मुताबिकत रखते हुए किरदारों का चुनाव किया गया है। इंतहाई दिलचस्प कहानियाँ और नज़में शामिल हैं हमारी किताबों में। तख्लीक़ी सलाहियतों के साथ साथ सोचने की सलाहियतों को उभारने वाली सरगर्मियाँ मौजूद हैं इन किताबों में। आइए अब किताब की ट्रेनिंग की जानिब चलते हैं। जैसे कि आपको अंदाज़ा है कि ये किताब, इसका जो सरवर्क है वो तितली की शक्ल का है, तो बच्चों को जब हम इससे मुतारिफ़ कराएंगे तो हमारा तरीक़ाकार कुछ ये होगा कि हम बच्चों को क्लास में यानी अपनी कमरा जमात में बिठाने के बाद उनको ये बताएंगे कि कोई एक दोस्त है जो आपसे आज मिलने के लिए आना चाह रहा है। उससे पहले तमाम टीचर्स से मेरी ये दरख्वास्त है कि वो अपने पास एक इस तरह की स्ट्रिप एक बना के रखें और उसको बीच में इस तरह से फोल्ड करें, यानी कि उसको मोड़ लें, और मोड़ने के बाद उन्हें किताब के बीच में, उसके बिल्कुल एन बीच में उसको इस तरह से रख लें। रखने के बाद उसको इस तरह से, जैसे हमें, आपको याद होगा हम बचपन में जहाज़ उड़ाया करते थे और हम उसको इस तरह से पकड़ते थे, और पकड़ने के बाद हम उसको इस तरह से, जिस तरह से तितली अपने परों को फड़फड़ाती है उस तरह पर फड़फड़ाते हुए तितली के हम उनके पास लेके आएंगे और उनको बताएंगे। जी टीचर्स, मैं आपको बता रही थी कि हम बच्चों को किताब से किस तरह मुतारिफ़ करवाएंगे। तरबियत का पहला मरहला है ये हमारा, यानी आप टीचर्स की तरबियत का ये पहला मरहला है कि किस तरह से आपको इस किताब को बच्चों से मुतारिफ़ कराना है। आपने एक स्ट्रिप जो है फाड़ ली है, पहले से बना के अपने पास रख ली है और उसको किताब के एन बीच में आपने रख लिया है। उसके बाद आप बच्चों से कहेंगी कि मैं आपको इसका डेमो करके बताती हूँ। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? आज आप सब बहुत प्यारे लग रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आपको पता है बच्चों, आज आपसे एक दोस्त आपकी कमरा जमात में मिलने के लिए आ रही है। क्या आप उससे मिलना चाहेंगे? अब आप सब देखिएगा, कोई है जो आपसे मिलने के लिए आ रहा है। अच्छा भाई, अपनी आंखें बंद कर लें, ऐसा करें आप लोग। ये देखिए, ये तितली आ गई आपके पास। अरे भाई बच्चों, गौर से सुनिए, ये कुछ आपसे कहना चाह रही है। सब चुप करके बैठें और तितली की बात सुने। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? मैं तितली, आपकी दोस्त, आपसे दोस्ती करने आई हूँ। क्या आप मेरे दोस्त बनेंगे? शाबाश अली, आप मेरे दोस्त बनेंगे? ज़बरदस्त, मुझे तो दोस्त बनाना बहुत पसंद है। अब आप सब भी मेरे दोस्तों में शामिल हैं। चलें, अब तो मज़ा ही मज़ा आएगा। बिल्कुल इसी तरीके से आप अपनी कमरा जमात में बच्चों को किताब से मुतारिफ़ कराएंगी। इसके बाद हम बच्चों की किताब से दोस्ती करवाएंगे। टीचर्स, हमारा पहला मरहला इस तरह मुकम्मल हुआ कि हमने बच्चों की किताब से दोस्ती तारुफ़ करवाया। अब हम दूसरे मरहले की जानिब आते हैं, जो बच्चों को दावतनामा यानी कि आपका इनविटेशन पेज हमें पुर कराना है। यहाँ पे एक बात काबिल ज़िक्र है कि साल अव्वल और दोम
यानी कि प्रीयर 1 और प्रीयर 2 में टीचर खुद बच्चों का नाम लिखेगी, इसलिए कि बच्चे अभी छोटे हैं। और प्रीयर 3 यानी कि साल सोम में ये तजवीज़ किया गया है कि यहाँ पे टीचर बच्चों से उनका नाम लिखवाएगी, बच्चे खुद ही अपना नाम लिखेंगे, इसलिए कि माशाल्लाह बच्चे अब बड़े हो गए हैं, वो अपना नाम लिखना सीख गए हैं, तो उनको इसकी मुकम्मल आज़ादी होगी कि वो अपना नाम खुद से किताब पे तहरीर करें। साल सोम, अव्वल और दोम टीचर की मदद चाहिए होगी बच्चों को। तो आपकी तरबियत का दूसरा मरहला ये आता है कि यहाँ पे आप तितली और दोस्त में बच्चों को उनके नामों की नाम लिखवाएंगी उनसे, और उनको आप बताएंगी कि आइए बच्चों, आज हम तितली के दोस्तों में शामिल हो रहे हैं, और उसमें शामिल होने के लिए हम अपनी किताब के इस सफ़े को पुर करेंगे। ठीक है बच्चों, शाबाश। अब इसको पुर करने के बाद आप भी तितली और उसके दोस्तों के क्लब में शामिल हो जाएंगे। बेहतरीन। टीचर्स, जिस तरह से हमने तितली और दोस्त की किताब का तारुफ तितली की आवाज़ में कराया था, इस तरह से तरबियत के तीसरे मरहले यानी दिबाचा पढ़ने के लिए भी आपको तितली की आवाज़ की मदद लेनी पड़ेगी। उसके लिए तरीक़ाकार जो ख़ास वज़ा किया गया है वो मैं आपके सामने पेश करती हूँ।